आज मेरे पास है Lenovo Z570। इसमें हमें एसएसडी एंड कीबोर्ड चेंज करना है। चलो तो खोलना स्टार्ट करते हैं इसे। सबसे पहले ऊपर से इसके बैटरी निकाल देना है एंड स्क्रू खोलना स्टार्ट करना है हमें। थोड़ा मैं इस वीडियो को फास्ट कर देता हूँ। सारे स्क्रू खुल चुके हैं एंड ओपनर की मदद से ढक्कन खोल देना है। हमें इसका हार्ड डिस्क निकाल के एसएसडी लगाना है। एसएसडी परफेक्ट फिट हो चुका है। अब कीबोर्ड के लिए हमें ये स्क्रूज खोलने पड़ेंगे। 2 से 3 स्क्रू है, खोलने पड़ेंगे हमें कीबोर्ड चेंज करने के लिए। मैंने पीछे वाले स्क्रू खोल दिए तो ऑलरेडी कीबोर्ड बाहर आ चुका है। ऐसे ओपनर की मदद से हमें बाहर निकाल देना है और इस कनेक्टर को भी रिमूव कर देना तरीके से। बाहर निकाल चुका है। ये ओल्ड कीबोर्ड है मेरा। मैं साइड में रख देना है कीबोर्ड को। थोड़ा क्लीन कर देना है किसी से भी, थोड़ा मिट्टी विट्टी लगा हो तो ऐसा। ये हमारा न्यू कीबोर्ड हमें अब इस तरीके से फिट करना है। पहले स्टिक को थोड़ा सा घुमा देना है तरीके से, हल्का सा, जो आराम से फिट हो जाए। तरीके से फिट कर देना एकदम आपको। और इसके नीचे की तरफ लॉक होते हैं तो एकदम परफेक्ट ही बरोबर लगा देने का है। और पीछे से इसको बंद करके स्क्रू फिट कर देना तरीके से। फटाफट फिटिंग कर देता हूँ मैं अभी। थोड़ा वीडियो फास्ट कर देता हूँ। हमारा लैपटॉप कंप्लीट रेडी है। इसमें मैंने विंडोज़ ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया है। कीबोर्ड वगैरह मैंने चेक कर लिया है, एकदम प्रॉपर वर्किंग है। सारी की एकदम परफेक्टली काम कर रही है। ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक कमेंट एंड शेयर करते रहे। धन्यवाद। थैंक यू।